ਹਾਂਜੀ ਸਾਜੂ ਤੇ ਵੇਖੋ ਓਕੇ ਹੋ ਗਿਆ। ਕੱਢ ਕੁੱਟ ਤੇ ਵਿਖਾਓ ਜਿਹੜਾ ਮੁਰੰਮਤ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆਪਾਂ। हाय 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 वाह जी, टायर मरम्मत अच्छे वाला है। जो लोग भी चैनल पे नए हैं चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, बेल आइकन के बटन को प्रेस करो और पूरा टायर दिखाते हैं हम आपको कैसे मरम्मत हो रहा है। ओके, बाद में बताया जी वीडियो। हाँ जी जोशा साहेब, ओके हो गया। चलो जी अगला प्रोसीजर कर देते है। ये भी हो गया हमारा है, ये भी बस सिलाई हो गया। 2-3 टांके रह गए इसको भी। ये सोल्यूशन है, ये इस पे लगेगा। ये अंदर वाली साइड पे लग रहा है। ये दुकान का नाम है गुंगा टायर सर्विस। आपको पहले बाहर वाला बोर्ड लगा दिखा दिया हुआ है। जिस भाई का भी ऐसे हो जाए ना तो गुंगा टायर सर्विस से आके बनवा लें, इंशाल्लाह ये बेहतरीन चलेगा।
ये उसके साथ रबड़ लगा के जोड़ दिया उसे, ये वाली रबड़ लगाई। ये ऐसे ही रबड़ उसको अंदर लगाई है। जिन भाइयों को नहीं पता है वो फैसलाबाद में मुंगाट है सर्वर शॉप, उनको पता होती है। उनको तो पता है, जो शहर से बाहर है उनका कभी कभार चक्का लगे इधर, वो भी ये मरम्मत करवा सकते हैं। जो लोग कहते हैं ये टायर नहीं चलता, वो टायर नया डलवा लो, टायर नवा डल जाएगा। जिन लोगों को नहीं पता है था कि ये टायर ऐसे भी रिपेयर होता है, तो वो इधर आए, उनको रिपेयर करके देंगे, इंशाल्लाह अच्छा चलेगा। अक्सर टायर का हो जाए, वो टायर नया डलवाने चले जाते हैं, और टायर नया वो कहते ये नहीं होगा, तो ये इंशाल्लाह ये करके देगा, हम लोग चलेगा ये। बकाया जो इसका प्राइस है, कितनी मसन की पैसे लगेंगे इस पे, वो टायर का जो कट होगा उसके हिसाब के साथ है, देख कर तो फिर बताएंगे कैसे होगा। जितना कट होगा उस हिसाब से पैसे होंगे इसके। ये इसको अब हीट देने लगे हैं। भी टायर पहले भी हो रहा है, उसको खोलने लगे हैं, अब उसकी बारी है। ये MG का टायर है, ये MG गाड़ी का, ये देखें इसका साइज है, ये भी और है। बड़े टायर भी है, जितने भी है टायर, बाइक से लेकर और ये गाड़ियों के सारे टायर, वैगन तक भी है, सारा टायर होगा। और ये देखो पट्टी के साथ स्विच लगा दी है, अब उसकी बारी है टायर की। इसका भी हम आपको बाद में बताएंगे, इसको भी हम बाद में बताएंगे। इसको ये नफीस भाई पट्टी में डालने लगे हैं। ये देखिए, इसको ऐसे कागज रख के ये रख दिया इसके ऊपर। अब मैं भी साथ लगूंगा। अब ये मैं पहले अपना जार ले आऊं, ये इसको लगेगा, ये भी, ये देखो ये हो रहा है। ये रख दिया इसको, इसका बैलेंस वगैरह कर दिया। इसका जितनी इसको हीट मिलेगी तकरीबन आधा घंटा इसको हीट लगती है अंदर से, आधा घंटा इसको बाहर से। ये बाहर से अब हो रहा है, बाहर से अभी लगेगा इसको पाँच वगैरह लगेगा, पैच इसको बोलते हैं। ये अभी घिसाई हो रही इसके ऊपर, पूरी आपको दिखाते हैं, देखिए आप। मैं वॉइस ओवर कम कर रहा हूँ क्योंकि आज गला नहीं मेरा ठीक है, इस वजह से। इसको एक मरतबा और मारेंगे। इसका ये प्रोसीजर है, ऐसे ही ये अपना पूरा होगा। ये इसको अब इसके बाद फिनिश, ये अब इसको आधे घंटे के लिए हमने छोड़ देना, मिलते हैं आधे घंटे के बाद। इसलिए इसको रख दिया कि कहीं से हवा वगैरह ना लगे, वो गर्म हो जाए अच्छे तरीके से। स्विच भी लगा हुआ है, ये देखें। आपको मिलते हैं आधे घंटे के बाद। ये MG वाला टायर है, ये भी हो रहा है, ये अंदर से हो रहा है, बाहर से हो गया है। वो भी आपको दिखाएंगे अंदर से तो कैसे होगा बाद में। इसको जब लग जाएगा, हवा भर के आपको फिर दिखाएंगे, हवा पूरी इसमें होगी। ये घिसाई हो रही इसके ऊपर भी,
बाकायदा आपको मैं बोर्ड दोबारा दिखा देता हूँ। फैसलाबाद में जो गुमटी है ना, रेल बाज़ार, ये देखो वो सामने गुमटी नज़र आ रही है, वो देखो ये गुमटी के इस साइड पे आएंगे तो आप पहली दुकान ये मिल जाएगी गंगा डैश सर्विस के साथ। अभी आधे घंटे के बाद मिलेंगे। ये एमजी का है। ये लाइट अभी ऑफ होगी तो फिर इसका स्विच वगैरह उतार देंगे, तो ये आधे घंटे के लिए ये भी, इसको भी है ना हम लोग करेंगे बाकायदा। अभी वो 10 मिनट हुए हैं उसे, इसको भी अभी तकरीबन 10 की मिनट हुए हैं। आधा घंटा लगेगा दोनों पे आपको। ये एक ये टायर, तो एक वो टायर, एक ये जो टायर हो रहा है, ये तीनों इकट्ठे दिखाएंगे वहाँ पर के जब पैच वगैरह मुकम्मल हो जाएगा। ये वाल साहब ये कर रहे हैं। फैसलाबाद में जो लोग हैं उनको तो पता है गंगा डैश सर्विस किधर है, तो जिनको नहीं पता ये उनके लिए वीडियो है। ये इंशाल्लाह ये टायर के जिधर से इधर से फट जाता है, कोई भी चीज़ वगैरह लग जाती है, मसलन कि ये फुटपाथ वगैरह हो गया और स्पीड ब्रेकर, ईंट वगैरह, रोड़े, जो सड़क टूटी हो, खड्डे वगैरह वाली सड़क हो, फूल जाए टायर, जो बबल बन जाता है साइड से, वो भी इंशाल्लाह हो जाएगा। वो भी हो रहा है, सिलाई हो रहा है अभी। तीनों टायर आपको फिर बाद में दिखाते हैं। ओके, याद है, अल्लाह हाफिज़। लो जी, ये एमजी का टायर हो गया, ये हम इसको खोलने लगे अब। ये बाहर आ गया और पट्टी भी अलग हो गई, और ये देखते हैं अब कि कैसे हुआ है। इसको फिट भी करेंगे एमजी के साथ टायर। वो ये रिम पड़ा हुआ है इसका, तो इसका जो एहतियात होती है, इसका सेंसर होता है, सेंसर, ये देखें सेंसर लगाओ, इसकी बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है। ये अभी ये वो ठंडा कर रहे हैं। ये एक्स्ट्रा जो रबड़ है वो उतारने लगे हैं, क्योंकि ये हमारा टायर हो गया है। इसको हम अभी फिट करेंगे उसके ऊपर, रिम के ऊपर। फिर से बोल रहा हूँ, जो लोग चैनल पे नए हैं, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, बेल आइकन के बटन को दबा दो, ताकि हर आने वाली जो वीडियो आपको आप तक पहुँच जाए, आप देख लो उसे। ये देखें, ये अभी सफाई हो रही इसकी। ये हो गया बाहर से, ठीक है, अंदर से ये देखिए, ये अंदर से भी लग गया। अभी वो टायर जो है वो भी खुलने लगा है, इसको भी हम बाहर से दिखाते हैं कैसे बाहर से ये भी लगा होगा। हाँ जी नफीस भाई, आज आपने लगता है खाना नहीं खाया, इसके बाद आप खाना खा कर आए हैं दोपहर का। ये देखिए, ये बाहर से हो गया। ये भी इसको अंदर से लगाएंगे, फिर ये भी अभी ये देखें बाहर से हो रहा है। अब इसको बाहर से इसको फिलिंग करेंगे। अब मैं भी जाऊंगा, जाहिर सी बात है, मैं भी काम करूंगा। जितना फारिग बैठना था बैठ लिया।
अभी ये अंदर से होगा। सनी दी ओपन फीस ये इसको की साइड डलेगी। ये इसको मैं भी अब बेनिफिस हो उधर मैं आ गया। ये देखो जी, इसको फिर से साइड डलेगी। वो जो दूसरा टायर था बाहर से होगा। 3 टायर थे ये MG का, वो हो गया, वो बड़ा हुआ है। ये तीसरा टायर है जो वो बाहर से हो रहा है। अभी इसको MG का जो है उसको हम लोग फिट करेंगे उसके ऊपर, इनके ऊपर। कि इसको हीट जो होती है ना, इसको हीट बराबर की देते हैं, ठीक है। अभी तकरीबन इसको 10-15 मिनट तक ये गर्म हो जाएगी पट्टी, ये हो जाएगा। फिर इसके बाद इसको 15 से 20 मिनट तक ठंडा होने में लगेगा। तो ये स्विच भी मैंने लगा दिया है। अभी ये देखें वो आ गया। ऑयल वगैरह लगेगा इसको, तो फिर हम लोग ये इसको ऑन कर दें हैं, गर्मी है। इस बाइनफीस इसको ऑयल लगा रहे हैं। इसको भी ये हो रहा है। ये देखिए ये फिट हो गया हमारा टायर। अभी इसको साफ वगैरह करेंगे तो बाहर हवा इसकी जो वो डलेगी इसमें पानी में चेक होगा। बाहर आ जाते हैं तो हम लोग ये इसका मोनोग्राम। हम इसको लगाएंगे। मोनोग्राम लग गया। हवा वो जो साइड है हम लोग अंदर कर देते हैं, ठीक है। साइड अंदर ही ठीक रहती है क्योंकि ये साइड साफ होती है। उस पर ज़रा थोड़ा सा पच का वो है, वो आ जाता है निशान, हम साइड अंदर कर देते हैं वो वाली। ये इंशाल्लाह इसको ड्राइवर साइड हम लोग डालेंगे पीछे, तो पीछे वाली साइड पे जो होता है ड्राइवर साइड पे तो चलेगा। ये हवा हो रही, इसमें 35 हवा होती है, हवा भर रहे हैं।
अपनी जो गाड़ी पे लिखी होती है हवा, वो उतनी हवा करते हैं। 32 भी होती है, 33 भी होती है, 34 भी होती है, 35 भी होती है। और छोटी जो गाड़ी है उसमें 30 हवा। ये पानी में चेक होगा तो आज भी हमारा नज़र आ रहा है। वो पाँच लगा हुआ है। ये टायर ओके हो गया, ठीक है। अब इसके बाद ये टायर पड़ा हुआ है, बड़े वाली साइड से हो रहा है, वो वाला टायर अंदर से हो रहा है। फिर इनको हम बाद में दिखाएंगे। ये एमजी का टायर हो गया, ओके। अभी मिलते हैं इसको आधा घंटा तकरीबन, अभी टाइम हुआ है 2:30 का, तकरीबन कोई होगा थोड़ी देर बाद इसको खोल देंगे। और ये टायर होने लगा है। ये इन चाचू के टायर है। चाचू जी कितों आए जे, इनसे पूछते अब किधर से आए हैं? बामनी वाले से। ये चाचू जी ये 2 टायर इनके हैं, ये बामनी वाले से आए हैं। तो इनके टायर मरम्मत हो रहे हैं। इनको भी पहले भी एक मरतबा आए थे ये, तकरीबन काफ़ी अर्सा पहले। तो फिर इन्होंने बताया कि मैं आया हूँ तो टायर मरम्मत करवाने के लिए। ये इनके टायर हो रहे हैं। अभी हम लोग ये भी उस तरह ही पच वगैरह लगेगा जिस तरह वो एमजी का लगा। ये एमजी का आ गया टायर, चेक वगैरह हो गया, ओके हो गया, डन। अभी ये आएगी गाड़ी तो उसको फिट कर देंगे। अभी तक मैं व्लॉग को यहाँ पे करता हूँ एंड। ओके, अल्लाह हाफिज़।